मिस्टर नील प्लीज़ पिक अप द कॉल। नील जी, आपका कॉल बज रहा है बहुत देर से, पर आप कॉल नहीं ले पा रहे हैं। प्लीज़ एक बार कॉल उठाएं और बात करें। मिस्टर नील प्लीज़ पिक अप द कॉल। नील जी, आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है, कोई आपको कॉल कर रहा है। प्लीज़ उसका कॉल उठाएं और कॉल पर बात करें। मिस्टर नील प्लीज़ पिक अप द कॉल। मिस्टर नील, प्लीज़ एक बार कॉल उठाएं और बात करें और जाने कौन आपको कॉल कर रहा है। मिस्टर नील प्लीज़ पिक अप द कॉल।